क्या बात है भाई। रुक जा भाई। हेलो गाइस, यू वेरी वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग्स। होप सब बढ़िया होंगे एंड होने भी चाहिए गाइस। तो गाइस यार, ये खड़ी है अपनी सुपर ड्यूक मींस टर्बो पावर, एंड ये है भाई अपनी NS 200 जिसको मैंने फुल्ली ब्लैक करवा लिया है। और इसको अभी करते हैं भाई कोल्ड स्टार्ट। देखते हैं। ये भाई बहुत दिन से भाई बंद पड़ा है गाड़ी। इसमें भाई SC प्रोजेक्ट लगा हुआ है, देख सकते हैं SC प्रोजेक्ट। और इसका साउंड कैसा है भाई कमेंट में तो बताना यार। ये छोटा सा क्लिप डाल रहा हूँ भाई, देखना है इसका प्योर साउंड का। तो इसका साउंड ही सुनाने के लिए मैं बस अभी ऑन किया गाड़ी। एंड अभी थोड़ी सी भाई राइड करते हैं थोड़ी दूर। रोज ही आने के लिए हो रहा है भाई इधर साथ में। आ रहा हूँ ना। इसका भाई बहुत खतरनाक साउंड आता है यार। तो यहाँ से अपन थोड़ा सा खींचेंगे। क्या बात है भाई। ओ भाई, नेक्स्ट लेवल साउंड है भाई, खतरनाक गाइस। ओ भाई, ओह गॉड, पटाखा कैसे फूट रहे यार। ओ भाई, फाइट पटाखे। ओ गॉड, खतरनाक भाई, दिल खुश कर दिया गाइस। तो इसको भाई अभी इसको चलाने में अलग मजे है। तो भाई इसका प्योर साउंड किसको किसको भाई अच्छा लग रहा है भाई। क्या बात है भाई। रुक जा भाई।
आने वाला था भाई। क्या बात है भाई, पटाखे तो ऐसे मार रहा है भाई, पीछे आग ही फेंक रहा है, देखने में लग रहा है। क्या स्पीडिंग। क्या हुआ, क्या है? सिट सिट, जल्दी बैठ, गंदा है, गंदी हो गई है ना। क्या है रोजो, बैठ जल्दी बैठ। क्या हुआ, क्या हुआ, जल्दी बता। घूम जाएगी लड़की, घूम जाएगी लड़की। ले ले। तो गाइस आज के लिए हम बस इतना ही, मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो भाई बाय बाय, टेक केयर, राइड सेफ एंड बाइक हमेशा स्लो चलाना।